गन्ने के खेतों का रास्ता इतना सा, ट्रैक्टर का साइज इतना बड़ा, अंदर जाना नामुमकिन था। इसीलिए कुबोटा के जापानी एक्सपर्ट्स ने ट्रैक्टर को संकरा कर दिया और बनाया जापानीज टेक्नोलॉजी वाला कुबोटा A211N, जिसने गन्ने की खेती करने का तरीका ही बदल डाला। अब नामुमकिन की ऐसी की तैसी। कुबोटा का A211N, इंडिया का सबसे संकरा ट्रैक्टर। तकनीक जापानी, दिल हिंदुस्तानी। कुबोटा।